हाय दोस्तों, कैसे आप सब। आप सबका स्वागत है इस चैनल पे। आज देखिए एक बाइक आया है, स्पोर्ट बाइक टीवीएस स्पोर्ट। ये सर्विसिंग में है। इसका प्रॉब्लम, मीटर का प्रॉब्लम बताया गया है। देखिए आप लोग। वसीम भाई, जरा बताना इसमें क्या क्या प्रॉब्लम है। इसका मीटर पिनियन खराब हो गया और बस आपका लुकिंग हुआ आगे पीछे मोबिल चैन उन सब मिलाए। वॉश करेंगे गाड़ी को, चैन वॉश करेंगे, उसके बाद थोड़ा ट्रायल करेंगे, उसके बाद लेंगे गाड़ी। अभी हम चक्का खोल रहे हैं, पिनियन लगाएंगे। देखिए पिनियन हमारा यहाँ पे लगता है चक्का का। ये खुल रहा है चक्का। ये यहाँ पे पिनियन लगेगा। मीटर, ये मीटर तार है, ये तार तो सही है। बढ़िया हो तो बता बंद नहीं होता, खबर कोई बंद कर